और इस पे चढ़ के जाना है, पार करनी है नदी पूरी बांस पे। तो भाई कदम तला से सिलेंडर भरवाने के लिए गए थे दोस्त के साथ। तो उसकी बुआ का घर पड़ता है बोसानीमारी। कौन सी जगह? बोसानीमारी। तो यहाँ आ चुके हैं। तो उसके बुआ के जो घर के जस्ट पीछे से एक रिवर निकलती है, वो देखिए। ये पूरा रिवर का जो व्यू है, ये आगे तक जा रही है रिवर। तो यार कुछ टाइम गुजारो वेस्ट बंगाल में, कुछ आइए वेस्ट बंगाल। तो यार ये देखिए रिवर, ब्यूटी ऑफ इंडिया। भाई एक विलेज में आ चुके हैं और यार यहाँ का नेचर शानदार है। अब देखो मैं चाहता हूँ एक रिवर का व्यू। ये देखो, ये घर है यहाँ पे, उसी के पीछे है वो। और इस पे चढ़ के जाना है, पार करनी है नदी पूरी बांस पे। भाई अब कर रहे हैं रिवर क्रॉस, बम्बू पे ऊपर से जाएंगे। देखो